गंदम की ज़ख़ीरा अंदोज़ी की इजाज़त किसी सूरत नहीं दी जाएगी। ज़ख़ीरा की गई गंदम को बड़ी मिक़दार में बरामद कराया गया है। इसे मार्केट में लेकर आएंगे। गंदम और रोटी की कीमत कम करने के लिए जो भी मुमकिन इक़दाम हुआ करेंगे। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, सैलाब के बायस 60 अफराद जाँ बहक, 42 लाख अफराद मुतासर हो चुके, 21 लाख को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। मुल्तान में 10,810 लोगों को सैलाब ज़दा इलाकों से रेस्क्यू किया गया। जलालपुर पीरवाला में ड्रोन के जरिए मॉनिटर करके लोगों को रेस्क्यू किया गया।